क्या आप जानते हैं केदारनाथ में अब तक 5 बार हेलीकॉप्टर दुर्घटना हो चुकी है, जिसमें कई बार हेलीकॉप्टर की पूंछ टूट जाती है तो कई बार इसका संतुलन बिगड़कर ये नीचे गिर जाता है। बहुत बार तो इस हेलीकॉप्टर को सड़क पर ही उतारना पड़ता है। तो आखिर केदारनाथ में इतने ज्यादा क्रैश क्यों हो रहे हैं, चलिए जानते हैं। दोस्तों, केदारनाथ जाने के लिए एक व्यक्ति हेलीकॉप्टर से 12,000 रूपए तक खर्च करता है, लेकिन अब ये भी सेफ नहीं है, जिसमें अब तक 7 लोग मारे जा चुके हैं। तो दोस्तों, ये हेलीकॉप्टर पूरी जाँच के बाद ही उड़ान भरते हैं, लेकिन यहाँ पहाड़ों की ऊंचाई बहुत ज्यादा है और साथ ही मौसम खराब होने पर कोहरा छा जाता है, जिससे पायलट को सामने का कुछ दिखाई नहीं देता है।